हे गाइस, वेलकम टू खाना बदोश। आज मैं कोई रेसिपी बनाने नहीं जा रही हूँ, पर आपको किचन दालें और मसालों के संबंधित कुछ टिप्स दे रही हूँ जो आपके लिए बहुत ही मददगार साबित होंगे। सबसे पहला टिप यह है कि जब भी हम कुछ हरी सब्जी बनाने जाते हैं तो उसका कलर ख़राब हो जाता है, हरा नहीं रहता। उस हरे कलर को मेंटेन करने के लिए उसमें आप थोड़ी सी पिंच शुगर ऐड करेंगे तो सब्ज़ी का हरा कलर बरकरार रहेगा। भिंडी और आलू की सब्ज़ी ये सबको काफ़ी पसंद आती है, बच्चे भी शौक़ से खाते हैं, पर उसमें जो लिसलिसापन है वो सबको पसंद नहीं आता है। आलू भिंडी और भिंडी की सब्ज़ी बनाते समय थोड़ा सा अमचूर पाउडर या नींबू का थोड़ा सा रस, कुछ बूंदें ऐड करेंगे तो लिसलिसापन भिंडी की सब्ज़ी में ख़त्म हो जाएगा। दालें और मसाले कई लोग ज़्यादा टाइम तक स्टोर करके रखते हैं तो उनमें कुछ कीड़े भी पड़ जाते हैं, दालें ख़राब भी हो जाती हैं। उसको मेंटेन करने के लिए आपको कैस्टर ऑयल की कुछ बूंदें डाल के रखेंगे तो दालें और मसाले सब ताज़ा रहेंगे। तीसरा टिप हमारा ये है कि अगर बेसन और सूजी को अगर लंबे टाइम तक आपको रखना है और उसमें जो कीड़े पड़ जाते हैं वो ना पड़े, उसके लिए आप उसको फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं। फ्रिज में रखने से उनका ताज़ापन बरकरार रहेगा। सब्जी बनाते समय कई बार सब्जी बहुत पतली हो जाती है, उसमें पानी ज़्यादा डल जाता है। उसको एडजस्ट करने के लिए आप काजू और खसखस का थोड़ा सा पेस्ट बना लें। काजू और खसखस का पेस्ट बनाकर सब्जी में डालकर वापस से भून लें, सब्जी आपकी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और रोटियां कई बार हमारी बना के रखनी होती हैं मजबूरी में और वो सूख जाती हैं, तो उसको ताज़ा बनाए रखने के लिए अदरक के छोटे छोटे पीस कर ले और रोटी के डिब्बे में डाल के रखें, उससे रोटियाँ आपकी ताज़ी बनी रहेंगी। ये हमारे कुछ ख़ास टिप्स हैं। और अब गर्मी का मौसम आ रहा है तो शरबत, आइसक्रीम, ये सब डेज़र्ट ज़्यादा बनते हैं तो किचन में चींटियाँ भी बहुत हो जाती हैं। शक्कर के डब्बे में भी अक्सर हो जाती है। उसको बचा के रखने के लिए उसमें 2-3 लौंग अगर डाल देंगे हम तो चींटियाँ शक्कर के डब्बे में नहीं आएंगी। इन सारे छोटे छोटे टिप्स हैं पर ये बहुत ज़रूरी हैं, ये बहुत कारगर साबित होते हैं। इससे ये काफ़ी हमारे लिए मददगार हैं किचन में सब्जियाँ और हमारी दालें मसालों को अच्छे से रखने के लिए। इन टिप्स को फॉलो करें। आपको अगर पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।